गाइस आज की इस वीडियो में मैं मिलने लगा हूं अपने पूरे 1 साल पुराने दोस्तों से, वो भी पूरे 6 महीने बाद। अब देखते हैं मुझसे बात करते हैं या नहीं करते। आ जाओ, ये है मेरे दोस्त। अब देखते हैं मुझसे बात करते हैं या नहीं करते। ओ भाई बोला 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 सब्सक्राइब करो भाई, सब्सक्राइब करो। मेरा नजम भी आ गया है, अभी नजम इसको किस करके दिखाएगा। नजम भाई किस हो जाए फिर।